इसके दुकान में पहुंचने का प्रयास करें और यहाँ पे सभी कंपनी का टायर मिलेंगे, नया पुराना ट्रैक्टर टायर। तो बड़े भाई ऐसे बने रहिएगा हमारे वीडियो में। अभी टायर हम सेटिंग करेंगे, धांक लगाएंगे सभी साइज का। R88 ओके, पुराना टायर है, ओके लिखा हुआ है। तो सही टायर मिलेगा आप सभी को गिरन टायर सर्विस के दुकान में। टायर मत हिलाओ। चलो ऐसे बने रहे ना। अब आ रहे हैं। अब सही है, हाँ दिख रहा है। अब देखो यहाँ पे जितने भी 30 नंबर है टायर 1629 का, अब वो भेज दो घर पे। चलो बड़े भाई, अलायंस का टायर है, बहुत भारी टायर है, 420 85 R88 R122। उठावा चक दे, उठावा एग्रिस्टा जाने दे। अब 79 टायर लगाओ। हाँ उन्हें नहीं हिलबो। हाँ जगह बंद करा उठावा आने दे। देखो यहाँ पे टायर बहुत है पुराने, सीधा करिए अलायंस के टायर। ज्यादा अब कटवा टायर लगाओ, कटल टायर से अलायंस के। गुडियर का टायर, नैलून टायर। आप सभी को भाई बहनों को हम कहते हैं, टायर चाहिए तो पहुंचने का प्रयास करें गिरन टायर सर्विस की दुकान में। दर्शन करो नमस्कार। क्लेमर है, एक क्लेम वाला टायर है, देखिए यहाँ फटल है। वाह क्या चीज लग गया है, क्लेम हो जाएगा ना। लाइंस का टायर है। अब इधर आवा, ये टायर यहाँ लगेगा, फटल है। क्लेम वाला टायर इधर बहुत है। चलो चलो उठावा। एक टायर में 3 आदमी, नया होता तो और वजन होता। जाने दे। ये टायर नंबर आ देखो थप्पी मारी। हाय गिरावा अगर आए प्लग बन ना आए भाई पर ना 28 के चाहिए उधर नहीं। हां 30 के ये 28 भाई से गिरवा जाने दे। नहीं लगी। चला उठाइयो टायर, रेडियल टायर चाहिए 14 और 28।
एग्रो रेडियल एवरेस्ट जाने दे। बर्तन के टायर छी ना सीएट कंपनी। ऐसे हम जानकारी देते रहते हैं। सिंटू मंडल 40 ग्राम चैनल सब्सक्राइब करके रखें। हमारा नाम हुआ सिंटू कुमार मंडल, पूर्णिया बिहार से रहने वाला, पंजाब में काम करते हैं गारंटर सर्विस के दुकानों में। जितने भी हमारे भाई हैं वर्कर सभी बिहार से लाए हुए हैं और यहाँ पे काम करते हैं। और टायर खरीदने के लिए हम डिस्क्रिप्शन में मोबाइल नंबर दे देंगे और कॉल करके आप सभी पहुँचने का प्रयास करें। सोलह 9 28 सीएट बर्तन क्या पलाई है 12 पलाई फुल भाजी टायर दीजिए और कटने का भी गारंटी देता सीएट कंपनी। सीएट एमआरएफ अपोलो अलायंस और यहाँ पे जेके एक पर एक कंपनी मिलेंगे यहाँ पे गारंटर सर्विस के दुकान में। और आप सभी पहुँचें और तो कहना पहुँचने का प्रयास करें। हाँ लॉन्ग और ब्लॉन्ग वीडियो हर रोज वीडियो बना के शेयर करो। अरे यही ना बहन से प्रचार हो जाती है फोन नहीं तो कते आवे रखे डिस्कशन में मोबाइल नंबर दे देबे हां और भाई के बियाह कर लगे हां आ बेटी एगो लंग बेटी से हां के बता लंग दे भाई जगह मीडिया बहुत दिन पहुंच लिया होता वो वायरल हो गया वीडियो वायरल हो गया ना सर काम करे कुछ कोनो काम करे वीडियो बना हां मतलब लेट हो ओकरे वीडियो बना तब मीडिया वाला तो पैसा देकर कैसे वीडियो बना दे रहे थे यहां कुछ बन हो रहा काम छोड़ कर सुनिए मोबाइल लग वीडियो एगो घर चके यार एगो घर खुले वीडियो बनबो अभी हम सभी टायर दिखाएंगे जितने भी है और यहाँ पे रिम तैयार किए जाते हैं। रिम पे जो बेल्डिंग होता है मेक बेल्डिंग होता है। उठावन कैमरा का मोर ना घुमल से यहाँ सब ना दम लगा जगह हो गया खाली। अकर 7 के 16 9 28 बजरा सुपर गुडियर कंपनी नैलून टायर। उनका गुड्डी देखिए कितना गो है। चलो उठा बता राइट नहीं तो धापी मार चलो उठा ला अयो कहाँ दर्द है रुको पैर में पकड़ लाई थी ओकरो दिखे आते वाला चल ये भैया भागा दे भैया तो टायर उठा रहे थे चलो दिलीप कत्ता रात बिलर जो ए रात में ढूंढता है ब्लेंडर
राइट रात में दारू हमरा ना के लिए गान मार के मार देंगे हमरे पी देवा चाह नहीं इलाक निकल ले रे अभी क्या ज्ञान में बाहर निकल रहा है गान मार रहा क्या कहना सही है भाई देखते रहेंगे चल मोदी एते देखियो बहन से हमरा कहे कि पार्टी करूंगा बहन तू ही ने जने रे बहन तो हम दारू पी फोन करने के लो चाहिए मोदी आए देखो बोला ले लो अच्छा टायर रह गया बाचो जगह खाली करके आया हूँ मैं कहा टायर रह गया मैं करूंगा क्या और मैं आगे रहा था यार की तो संत नहीं यार मैं लल्ली बाजी फॉर में आगे रहा के रहा हूं उनमें देखी ना गाना काटा हूं भैया हम नीचे का पेट पीछे गाना पे फोटो दुआ कर दे बोले तो कभी अटैक पानी कैसे लल्ली हरदम पकड़ नहीं रखे थे लल्ली गांव में मजा दी चलो चलो ये टायर दिखाओ उधर बदल से थोड़ा उधर लगा नहीं ये जो वो हो रहा है हो रहा है वो DT 195 ये है बजरा सुपर तो कितना फर्क है तो आप सभी हमारा वीडियो का खराब कर रहे हो वीडियो लाइक से सब्सक्राइब जरूर करो दो गो टायर बदले यार लगा के बड़े बनाइए 18/4/30 हटो देखिए कितना टायर है ऐसे हम टायर आप सभी को दिखाते रहते हैं कुछ जानकारी होता है तो जानकारी भी शेयर कर देते हैं वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें ये BKT का रेडियल टायर आता जगह झरात घना पाहिजे आग मला चले से मारत तो सब क्या को बदले राव उधर को देना सुन लिया दोनों जोड़ी भाई अरे चढ़ा डिपार्टमेंट ए अब ए जो लगे आगे समझना क्या पा अगर आते ना दे देने उठावा 14/9/28 अगर आप जाएंगे राजौरी से जीटी बन जाएंगे हे चला वो कहां गेले वीडियो लाइक शेयर सब्सक्राइब